दोस्तों हम पहुंच गए इंडियाज़ लास्ट विलेज चिटकुल, जिसका आल्टीट्यूड 11,320 फीट है। हिंदुस्तान के आखिरी ढाबे पे हमने लंच करा। यहाँ का व्यू बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ मौसम भी ठंडा है। करचम से चिटकुल का डिस्टेंस 40 किलोमीटर है। नैरो रोड और ख़राब सड़क होने के कारण इस 40 किलोमीटर को कवर करने में हमें 2 घंटे लग गए।